Assalamu alaikum. I am Adnan Shuib, faculty member at COMSET Institute of Information Technology, and today is our lecture number 22 regarding course issues in accounting practices. And today is our topic of lecture is the accounting for income taxes. Abhi tak last lecture mein humne kya kiya, what we have done in the last lecture is regarding the revenue recognition, how the revenue would be recognized, like percentage of completion method, contract completed method, and then we have compared it with each other and then find out how the gross profit will be recognized in both cases and what is the difference between gross profit recognition among these two cases, in which we have also studied that there is a gross profit of equal value on both sides. But when we talk about a recognition of a gross profit, then there is a difference, because in some case there is a liability of a gross profit, in some case there would be a additional charging of a gross profit. So we have studied to that much on the last lecture, and also we have studied that ki gross profit ko humne kis tarah usme recognize karna hai, kaise humne kaha tha ki agar gross profit pehle earned hai, jo nahi earned hai usko humne already pehle hi earn kar liya, so that means that affects the overall revenue recognition. So that would be an issue in which we have seen that if there is a certain construction in process is greater than your overall construction cost, then how we are going to pass the entry, and if there is a less than one, then how we are going to pass the entry. So today's our topic is the accounting for income taxes. And today's our topic, we are going to see that how the income tax will affect your overall accounting and how the decision related to accounting issues will be done. So starting with the today's topic, first of all, the learning objectives. लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स को सबसे पहले देखेंगे. आइडेंटिफाई डिफरेंस बिटवीन प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम एंड टैक्सेबल इनकम. फाइनेंशियल इनकम और टैक्सेबल इनकम, इसमें दोनों चीजों को सेपरेट रखा गया है, और इनमें क्या डिफरेंस था, वी आर गोइंग टू सी दैट. डिस्क्राइब द टेम्परेरी डिफरेंस एंड द रिजल्ट्स ऑफ फाइनेंशियल एंड फ्यूचर टैक्सेबल अमाउंट, यानी टैक्सेबल अमाउंट में डिफरेंसेज एग्जिस्ट होते हैं, उससे क्या अफेक्ट पड़ता है. डिस्क्राइब द टेम्परेरी डिफरेंस दैट रिजल्ट्स इन फ्यूचर डिडक्टेबल अमाउंट, उसमें भी देखेंगे क्या डिफरेंस आ रहा है. डिस्क्राइब अ टेम्परेरी डिफरेंस that results in future deductible amount, yani dono mein taxable amount aur deductible amount dono mein dekhenge kya difference aa raha hai. Explain the purpose of deferred tax valuation allowance, ki deferred tax valuation allowance mein kitna aa raha hai. Describe the presentation of income tax expense in the income statement, yani presentation of the income tax expense in income statement kaise karni hai. Describe various temporary and permanent differences. Explain the tax of effect of various tax rates and tax rate changes on deferred income tax, ki jo tax rate change hoga usse kya effect aata hai income tax pe, wo bhi hum dekhenge. Apply accounting procedure for the loss carry back, carry forward or carry back, ye bahut zyada terms हम सुनते हैं, ये हमने इसमें स्टडी करना है कि मतलब क्या है कैरी फॉरवर्ड और कैरी बैक का. डिस्क्राइब द प्रेजेंटेशन ऑफ डेफर्ड इनकम टैक्सेस एंड फाइनेंशियल स्टेटमेंट, के डेफर्ड इनकम टैक्सेस ये बहुत ज्यादा होता है कि प्रायर इनकम टैक्स क्या होता है, डेफर्ड इनकम टैक्स क्या होता है, डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी क्या होती है और डेफर्ड टैक्स एसेट क्या होता है, दैट वी आर गोइंग टू स्टडी टुडे. इंडिकेट द बेसिक प्रिंसिपल ऑफ एसेट लायबिलिटी मेथड, बेसिक प्रिंसिपल ऑफ व्हाट, एसेट लायबिलिटी मेथड, के एसेट लायबिलिटी मेथड का बेसिक प्रिंसिपल क्या है, सो दैट वी आर गोइंग टू स्टडी टुडे. There is a whole web of our topics, that is fundamentals of accounting for income taxes, accounting for net operating losses, financial statement presentation and review of asset liability method. That is going to be studied in this lecture. फ्यूचर टैक्सेबल अमाउंट, डेफर्ड टैक्सेस कैसे हमने हैंडल करना है, इनकम प्रेजेंटेशन कैसे करनी, स्पेसिफिक डिफरेंसेस क्या रेट करते हैं, रेट कंसिडरेशन के हैं, दीज वी आर गोइंग टू स्टडी. लॉस कैरी बैक, लॉस कैरी फॉरवर्ड, लॉस कैरी बैक एग्जाम्पल, लॉस कैरी फॉरवर्ड एग्जाम्पल, बैलेंस शीट, इनकम स्टेटमेंट एंड अनसर्टन टैक्स पोजिशन, दीज ऑल थिंग्स आर बींग स्टडीड टूडे. फंडामेंटल्स ऑफ अकाउंटिंग फॉर इनकम टैक्सेस, के फंडामेंटल ऑफ अकाउंटिंग क्या है फॉर इनकम टैक्स, इनकम टैक्स एक्चुअली होता क्या है, किस तरह बनता है, क्या फंडामेंटल इसके पीछे हमारे पास है. कॉर्पोरेशन मस्ट फाइल इनकम टैक्सेस फॉलोइंग द गाइडलाइन डेवलप्ड बाय द IRS, इंटरनल रेवेन्यू सर्विसेज. जैसे हमने बात होता हमारे यहाँ है कौन सा FVR, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, इस तरह ही होती है इंटरनल रेवेन्यू सर्विस, जो नॉर्मली US के अंदर वर्क करती है, जिसे हम कहते हैं इंटरनल रेवेन्यू सर्विस, mostly known as IRS. क्या काम होता है, टैक्स पेएबल कैलकुलेट करना और इनकम टैक्स पेएबल कैलकुलेट करना. टैक्स पेएबल कैसे कैलकुलेट होगा, इंटरनेशनल रेवेन्यू सर्विस से होगा, जबकि टैक्स एक्सपेंस कौन कैलकुलेट करेगा, दैट इज गैप रूल. इन अदर वर्ड्स, देयर आर टू टाइप ऑफ थिंग्स, ये कहलाता है टैक्स एक्सपेंस और टैक्स पेएबल. इन दोनों में याद रखिएगा हमेशा डिफरेंस एग्जिस्ट करता है, एक कहलाता है इनकम टैक्स पेएबल और एक कहलाता है इनकम टैक्स एक्सपेंस. जब हम बात करते हैं इनकम टैक्स एक्सपेंस की, तो ये कैलकुलेट होता है जो हमारी बुक्स ऑफ फाइनेंशियल अकाउंट में हो रहा है, और इनकम टैक्स पेएबल वो जो टैक्स वाले आपकी फाइनेंशियल बुक के हिसाब से कैलकुलेट कर रहे हैं.
जब अभी आगे हम एग्जांपल करेंगे तो यू हैव अ क्लियर आइडिया कि हम क्या कर कहना चाह रहे हैं. अमाउंट रिपोर्टेड एज टैक्स एक्सपेंस विल ऑफन डिफर फ्रॉम द टैक्स पेएबल. अब जरूरी नहीं कि मेरी अकाउंटिंग बुक्स में जो टैक्स रिकॉर्ड हुआ हो वही जो है आईआरएस ने भी रिकॉर्ड किया. मे बी देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन आईआरएस एंड दिस अकाउंट. इन दोनों में डिफरेंस एग्जिस्ट होना नॉर्मल बात है कि नॉर्मल तरीके में ये डिफरेंस एग्जिस्ट कर सकता है. देन देयर आर टू इंस्टीट्यूशंस. वन इज फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो आप बना रहे होते हैं जिसमें एक्सचेंज इन्वेस्टर क्रेडिटर एक उसके लिए बना रहे होते हैं. एक आप टैक्स रिपोर्टिंग के लिए बना रहे होते हैं. वन इज फॉर योर क्रेडिटर्स योर इन्वेस्टर्स और एक आप बना रहे होते हैं फॉर इंटरनेशनल रेवेन्यू सर्विसेज. यानी दो आपके पास डिफरेंट आ रही होती हैं रिपोर्टिंग ऑफ इनकम. एक आप टैक्स डिवीजन को दे रहे होते हैं टैक्स रिटर्न जमा करा रहे हैं और एक में फाइनेंशियल स्टेटमेंट जमा करा रहे हैं. जो जरूरी नहीं है कि ये हर तरह से हर लेवल पे सेम हो. इनकम टैक्स एक्सपेंस देखें प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम मे नॉट बी सेम एज बोथ टैक्सेबल इनकम और प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम. तो जब ये दोनों सेम नहीं होंगे तो टैक्स कैसे सेम आ सकता है. टैक्स कैन नेवर बी सेम इन दैट केस. यानी कभी भी टैक्स सेम नहीं होगा. नाउ let's see an example so you have a clear idea what we are going to study in this lecture. Chelsea Incorporation reported revenue of $130,000 and expenses $60,000 in each of the first 3 years. pehle 3 saal mein usne revenue yahi report kiya for tax purpose. now ye to report usne kiya revenue tax purpose ke liye 40 reported the same expense. tax expense same rahe but 40 ki reported income kitni thi $100,000 in 2012 $150,000 in 2013 and $140,000 in 2014. what is the effect of the on the account ऑफ रिपोर्टिंग डिफरेंस अमंग द रेवेन्यू. अब रेवेन्यू दो तरह से डिफरेंट रिपोर्ट हुआ है ना. आपने टैक्स को योर रेवेन्यू रिपोर्ट हुआ है और फाइनेंशियल इनकम में कोई योर रेवेन्यू रिपोर्ट हुआ था. इसका क्या डिफरेंस आएगा अमंग गैप वर्सेस टैक्स. गैप और टैक्स की वजह से इनमें क्या डिफरेंस आएगा. लेट्स सी. फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग दो पोर्शन बना लेंगे. क्या एक कहेंगे जी गैप रिपोर्टिंग कहेंगे टैक्स रिपोर्टिंग. सो वी हैव टू थिंग्स. गैप रिपोर्टिंग फर्स्ट ऑफ ऑल स्टार्ट करते हैं. रेवेन्यू कितना था 130,000 2012 में 130,000 देन फॉर 2014 में सेम और टोटल किया हुआ 390 का. एक्सपेंस कितना था 60 एंड आखिर में हमने तीनों में एड कर लिया 180 हो गया. प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम आ गई 70. इनकम टैक्स एक्सपेंस कितना कटना है 40%. तो हमने निकाली कि ये हमारे पास इनकम टैक्स एक्सपेंस कटना है. नाउ रेवेन्यूज अब कौन से यूज करेंगे हम टैक्स के फॉर टैक्स रिपोर्टिंग 100, 150, 140 एंड टोटल इज 390. एक्सपेंसिस रिमेन्स द सेम जैसे उसने बात की थी 60,000 रिमेन्स द सेम. प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम कितनी आ रही 40, 90, 80 एंड देन 210. इसमें जब 40% लगाया तो क्या आ रहा है. इनकम टैक्स पेएबल कितना आ रहा है 16,000, 36,000, 32,000, 84,000 इस टोटल. नाउ इनकम टैक्स हमने कितना निकाला होता है टैक्स एक्सपेंस 28,000 और यहां देना कितना है हमने 16,000. मतलब ये है कि बाकी जो है हम लोगों के पास क्या आ गया डेफर्ड टैक्स आ गया. क्या आ गया हमारे पास डेफर्ड टैक्स. यानी कि 2012 में हमने जो कैलकुलेट किया था कितना आ रहा है टैक्स 28,000 लेकिन यहां पर इनकम टैक्स पेएबल कितना आ रहा है दैट इज 16,000. तो इसका मतलब है जो डिफरेंस है वो क्या कहलाएगा डेफर्ड टैक्स जो हमें फ्यूचर में पे करना पड़ेगा. जो हमें क्या करना पड़ेगा फ्यूचर में पे करना पड़ेगा. देखें याद रखिएगा टैक्स के साथ हमेशा एक चीज रहती है टैक्स अगर आज नहीं दिया तो कल देना पड़ेगा और अगर आज कल का आज दे दिया तो कल कम देना पड़ेगा बट देना तो पड़ेगा. 28,000 हमने पूरा करना है चाहे हम सारा आज दे दें चाहे थोड़ा सा आज दें बाकी कल दें. तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहां पे हमने ओवरऑल क्या करना है इन जो डिफरेंस आ रहा है उसको हमने एज अ डेफर्ड टैक्स लेना है. कैसे लेना है देखिएगा. नाउ हमने क्या किया इनकम टैक्स एक्सपेंस और इनकम टैक्स पेएबल का जरा डिफरेंस लिया तो कितना है 12,000 एक आ रहा है 8,000 नेगेटिव वही आ रहा है 4,000 नेगेटिव एक आ रहा है और एंड में जीरो आ रहा है. तो हमारे पास इनकम टैक्स कितना आ रहा था 28,000. तो पहले क्या रिकॉर्ड करेंगे 2012 में 16,000 क्या हो रहा है यहाँ पे जो सॉरी 12,000 कितना हो रहा है यहाँ पे 12,000 क्या हो गया डिफरेंस में आ रहा है. तो ये किसमें चला जाएगा डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी. मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी क्यों बन जाएगा बिकॉज ये लाइबिलिटी हमने देनी है. यानी 12,000 हमने पे करने छोड़ नहीं देने. बेशक इस बार टैक्स रिटर्न हमने उसमें ने हमसे उसमें से सिर्फ 12,000 मांगे लेकिन एट द सॉरी सॉरी जो हमारे पास जो टैक्स ने मांगे हुए टैक्स डिपार्टमेंट ने वो मांगे हुए 16,000 लेकिन हमारे पास जो रिमेनिंग 12,000 है वो भी हमने पे कर रहे हैं. तो दैट मीन्स इट्स अ डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी फॉर अस. देन 2013 में देखें तो क्या आ रहा है नेगेटिव आ रहा है. इसका मतलब है ये हमने एडिशनल पे कर दिए. इसका मतलब है ये क्या बन जाएगा डेफर टैक्स लाइबिलिटी अकाउंट रिड्यूस्ड बाय 8,000. ये डेफर टैक्स लाइबिलिटी अकाउंट क्या हो जाएगा इतनी अमाउंट से रिड्यूस हो जाएगा
और जब हम अगले में जाएंगे तब भी ये रिड्यूस हो जाए, क्यों, हमने ये टैक्स ज्यादा दे दिए, क्या दे दिए, ज्यादा दे दिए, और जब हमने टैक्स ज्यादा दे दिए तो इसका मतलब है कि यहाँ पे इतना हमने टैक्स लायबिलिटी से रिड्यूस करना है। तो गौर से देखें तो 12,000, 8,000, 4,000, 12,000, ये तकरीबन ऑलमोस्ट ये अकाउंट जीरो के इक्वल हो रहे हैं, ठीक है। हियर यू कैन सी दैट फर्स्ट ऑफ ऑल एसेट ऊपर होंगे, लायबिलिटी में देखें डेफर्ड टैक्सेस कितने आ गए थे 12,000 के, और इनकम टैक्स पेएबल कितना आ गया था 16,000 का, यानी कि जब हमने 31 दिसंबर को एंड कर दिया, अब जो हमने टैक्स पे करना है 31 के बाद करना है ना, तो 31 दिसंबर को मैंने इनकम टैक्स को क्लोज करना है, तो इनकम टैक्स को जब क्लोज करूंगा तो क्या बन जाएगा, इनकम टैक्स पेएबल बन जाएगा, और जो अमाउंट बच गई है वो किस में आ जाएगी, डेफर्ड टैक्सेस में, तो कितनी आएगी 12,000 आ गई, लेकिन जो इनकम में आएगी अमाउंट वो इन दोनों को एड करके आएगी, जो इनकम में मैंने अमाउंट पिक किए वो इन दोनों को ऐड करके, एंड दैट इज ऑफ 28,000, और 28,000 को हम पिक करेंगे। व्हाट डज द डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी गेट रिपोर्टेड इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट, फाइनेंशियल रिपोर्ट स्टेटमेंट में डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी हमेशा इस तरह रिपोर्ट होगी। नाउ देयर इज सर्टन थिंग दैट इज नोन एज टेंपरेरी डिफरेंस, नाउ वहां तक सारा क्लियर हो गया कि डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी हमने कैसे रिकॉर्ड करनी, नाउ देयर इज सर्टन थिंग दैट इज नोन एज टेंपरेरी डिफरेंस, टेंपरेरी डिफरेंस इज द डिफरेंस बिटवीन द टैक्स बेसिस ऑफ एसेट और लायबिलिटी एंड इट्स रिपोर्टेड अमाउंट इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट, टैक्स मैंने जिस बेसिस पे काटा है और जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में अमाउंट, इन दोनों में जो डिफरेंस होगा उसे मैं कहता हूं टेंपरेरी डिफरेंस, कैरिंग और बुक अमाउंट इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट दैट विल रिजल्ट टैक्सेबल अमाउंट और डिडक्टेबल अमाउंट इन फ्यूचर ईयर्स, यानी ये वो बताता है कि ये जो डिफरेंस है ये मैंने फ्यूचर ईयर्स में एडजस्ट करना है, क्या करना है, ऐसे हमने फ्यूचर ईयर्स में इसको मैंने एडजस्ट करना है, दैट विल रिजल्ट द टैक्सेबल अमाउंट, यानी अगर मैंने डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहा है किसमें, टैक्स बेसिस ऑफ एसेट या लायबिलिटी के और फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, जो दो डिफरेंस होगा वो क्या होगा, वो फ्यूचर की टैक्सेबल अमाउंट्स या डिडक्टेबल अमाउंट्स को शो करेगा, यानी मैंने अगर रेवेन्यू 2,00,000 ऊपर शो किया हुआ था 2,00,000 मैंने फर्दर में टैक्स टैक्सेबल अमाउंट शो करेगा कि अगले साल मुझे 2,00,000 के ऊपर टैक्स काटना पड़ेगा या टैक्स डिडक्ट करना पड़ेगा। फ्यूचर टैक्सेबल अमाउंट का मतलब क्या है, डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी, यानी कि कोई भी चीज है रिप्रेजेंट द इंक्रीज इन टैक्स पेएबल इन फ्यूचर ईयर, ये क्या मतलब हुआ कि फ्यूचर टैक्सेबल अमाउंट का मतलब है कि अभी मैंने अमाउंट ज्यादा शो कर दिए जिसकी वजह से टैक्स जो है वो कम कटा है, तो उसे क्या होगा, रिप्रेजेंट करेगा इंक्रीज इन टैक्स पेएबल, अगर मैंने इस दफा ज्यादा ओवरस्टेट किया हुआ है तो मैं नेक्स्ट टाइम उसी के ऊपर वैल्यूज के ऊपर टैक्स लगाऊंगा, एंड फ्यूचर ईयर एज अ रिजल्ट ऑफ टैक्सेबल टेम्परेरी डिफरेंस एग्जिस्टिंग एट द एंड ऑफ करंट ईयर, जो डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहा होगा वो फ्यूचर में जाके टैक्स लगेगा उस पर। डेफर्ड टैक्स एसेट रिप्रेजेंट्स द इंक्रीज इन टैक्स रिफंडेबल और सेव्ड इन फ्यूचर ईयर एज अ रिजल्ट ऑफ डिडक्टेबल टेम्परेरी डिफरेंस, यानी फ्यूचर में जो हमारे पास क्या आना है, टैक्स रिफंड होगा, यानी जब हमने जो ज्यादा दे दिया टैक्स वो हमें रिफंड होना है, तो उसे हम कहेंगे दैट इज अ टेम्परेरी डिफरेंस एंड दैट इज नोन एज डेफर्ड टैक्स एसेट। लेट्स सी एन एग्जांपल सो यू हैव अ क्लियर आइडिया अबाउट दैट टेम्परेरी डिफरेंस। देखिएगा इन Chelsea situation, the only difference between the book basis and tax basis of an asset and liability relates to account receivable. किससे relate कर रहा है वो, सिर्फ accounts receivable से। देखें अभी हमने last में जो भी example कर रहे थे हम Chelsea वाली, अब उसके अंदर क्या था, जो difference आ रहा था वो किस वजह से आ रहा था taxable amount और financial statement में, वो because of account receivables आ रहा था, और receivables की वजह से क्या आ रहा था, वो पूरी book purpose और tax purpose के लिए change आ रही थी। Chelsea reports account receivable of 30,000 on December 31st, 2012. Gap basis balance sheet, however, receivables have zero tax. So, X receivable कितने आ रहे हैं यहाँ पे? That is per book 30,000 or per tax return 30,000 zero. Because ये 30,000 थे, ये उन्होंने already add किया था। देखिए वहाँ पे आ रही थी क्या value? 1,30,000, 1,30,000, 1,30,000 according to financial statement. लेकिन जो tax return से कितने थे? वो 1,50,000, 1,40,000 and then अगेन 1,50,000, तो इसका मतलब जो डिफरेंस आ रहा था दैट इज बिकॉज ऑफ अकाउंट रिसीवेबल्स, बिकॉज पर टैक्स रिटर्न ने अकाउंट रिसीवेबल्स उसमें ऐड किए हुए थे, लेकिन पर बुक अकाउंट रिसीवेबल्स आर सेपरेट। रिवाइवल ऑफ टेम्परेरी डिफरेंस चेल्सिया इनकॉर्पोरेशन, अब यहां पे 30,000 थे, 30,000 अब क्या होना है, 2013 में कितना मिला उसे 20,000 और 2014 में कितना मिला 10,000, अगर उसके पास 2012 में इतना था तो इसका मतलब है वहां 1,50,000 था, अगर 2013 में मिल गया 20,000 तो इसका मतलब वो उतनी अमाउंट से चेंज हो जाएगा, और 10,000 मिला है तो इसका मतलब है वो उतनी अमाउंट से चेंज हो जाएगा। कम्युलेटिव टेम्परेरी डिफरेंस कितना था, टैक्स इनकम लोअर देन प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम, टैक्सेबल इनकम इज लोअर देन प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम, और फ्यूचर टैक्सेबल क्या थी, इसी 10,000-30,000 को आगे मिलना था,
कि 20,000 भी मिलना था और 10,000 भी मिलना था. तो चेल्सी अज्यूम दैट इट विल कलेक्ट अकाउंट रिसीवेबल्स एंड रिपोर्ट 30,000 कलेक्शन एज टैक्सेबल रेवेन्यू इन फ्यूचर रिटर्न. वो कैसे होगा? टैक्सेबल रेवेन्यू इन फ्यूचर रिटर्न. चेल्सी डज दिस बाय रिकॉर्डिंग द डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी. उसने क्या रिकॉर्ड किया था इसे? एज अ डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी. जो डिफरेंस आ रहा था, याद है ना पहले में कितना 12,000 का आ रहा था, वो किस वजह से डिफरेंस आ रहा था? बिकॉज ये जो 30,000 थे ये एक साथ रिकॉर्ड नहीं हुए थे. उधर पे उसने सिर्फ वो किया था व्हेन इट इज रियलाइज्ड. अगर ये 30,000 सारे रिकॉर्ड होते तो 28,000 और 28,000 सेम आ रहे होते. जो डिफरेंस आया बिकॉज कि उसने सिर्फ उतना पोर्शन रिकॉर्ड किया है जितना उसके पास रिसीवेबल हो चुके थे. What is the deferred tax liability? The deferred tax liability represents the increase in tax payable in future year as a result of temporary difference existing at the end of year. यानी कि represent the increase in tax payable in future year. यानी future year में जो हमारे अपने ज़्यादा tax pay करना उसको represent करेगा because of temporary difference. जो temporary तौर पे difference नजर आए existing at the end of year उसकी वजह से. अब देखें यहाँ पे क्या था? 28,000, 28,000, 28,000, 84,000. इनकम टैक्स पेबल कितनी? 16,000, 36,000, 32,000. अब ये सारा क्या है? 12,000 इज अ डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी. क्रेडिट बैलेंस 8,000 डेबिट, 4,000 डेबिट. तो दैट इज व्हाट दे आर एक्चुअली सीइंग. Because it's first year of operations for Chelsea, there is no deferred tax liability at the beginning of year. Chelsea compute this thing. Deferred tax liability at the end of year कितनी है? 12,000. Beginning year कोई नहीं थी. Deferred tax expense कितना था? That is again 12,000. And then current tax expense कितना हुआ यहाँ पे? वो हो गया 16,000. तो total income tax कितना आ गया? 28,000. यानी एक क्या था? डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी थी और दूसरा क्या आ रहा है? करंट टैक्स एक्सपेंस. इन दोनों को ऐड किया तो क्या आ गया? इनकम टैक्स एक्सपेंस फॉर 2012. चेल्सी मेक द फॉलोइंग एंट्री एड टू रिकॉर्ड एट द एंड ऑफ 2012 टू रिकॉर्ड द इनकम टैक्स. वो रिकॉर्ड इनकम टैक्स को रिकॉर्ड करने के लिए उसने ये एंट्री किया. दैट इज इनकम टैक्स एक्सपेंस 28,000 फर्स्ट एंट्री, इनकम टैक्स पेएबल 16,000 एंड डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी दैट इज ऑफ 12,000. तो ये दोनों को मिलाया तो हमारे पास क्या आ गया? 28,000. यानी दैट इज आर ओवरऑल इनकम टैक्स एक्सपेंस. देन डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी कंप्यूटेशन ऑफ इनकम टैक्स एक्सपेंस कैसे होगा? डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी कितनी थी? 4,000. डेफर्ड टैक्स अब यहां पे किसकी कैलकुलेशन करी? 2012 गुजर के 2013 आ गए. क्या आ गए? 2012 गुजर गया, 2013 आ गए. डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी कितनी आ रही थी? एट द एंड 4,000. और डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी एट द बिगनिंग कितनी थी? 12,000. इफ यू आर गोइंग टू सी ओवर देयर यू कैन सी दैट 12,000 जो था वो क्रेडिट बैलेंस था जबकि 4,000 डेबिट बैलेंस, माइनस साइन था इसके साथ. तो इन दोनों को हमने एडजस्ट किया तो कितना आ गया? 8,000 आ गया. और ये डेफर्ड टैक्स एक्सपेंस बेनिफिट में आ गया. क्या आ गया? ये हमारे पास बेनिफिट में आ गया. इन दोनों को हमने एड किया तो दैट मीन्स वी नीड टू गिव अप 28,000. कितना आ गया ये हमें? 28,000 इनकम टैक्स में हमारे पास आ गया. यानी इन अदर वर्ड जो 8,000 बचा था हमने उसको इसमें इंक्लूड कर लिया. यानी कि डेफर्ड टैक्स एक्सपेंस आ गया 36,000. हमारे पास गौर से याद करें तो वहां पे 8,000 जो था वो उसमें आ रहा था, नेगेटिव साइड पे आ रहा था. किस पे आ रहा था? वो नेगेटिव साइड पे. तो डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी एट द एंड ऑफ 2013 4,000 रह गई थी. उससे पहले कितनी थी? 12,000. जो डिफरेंस निकला दैट इज आर डेफर्ड टैक्स एक्सपेंस एज अ लायबिलिटी. यानी ये हम लोगों ने क्या किया? डेबिट बैलेंस है. तो इसका मतलब है क्रेडिट कितना कर रहे हैं हम? करंट एक्सपेंस दैट इज 36,000. तो द डिफरेंस इज नोन एज 28,000. चलते हैं, मेक द फॉलोइंग एंट्री एट द एंड ऑफ 2013. नाउ द एंट्री वुड बी लिटिल बिट चेंज्ड. कैसे आएगी? इनकम टैक्स एक्सपेंस 28,000, साथ ही डेबिट क्या होगा? डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी एंड देन क्रेडिट इज इनकम टैक्स पेएबल दैट इज ऑफ 36,000. यानी जो 8,000 था ये पिछले साल का भी पे किए. तो पिछले साल का जो हमारे पास डेफर्ड टैक्स था उसमें से कितना पे किए? 8,000 सिर्फ पे किए. जब वो पे किए तो इसका मतलब है कि इस दफा का एक्सपेंस कितना आ रहा है? क्योंकि देखें 28,000 पिछली दफा आपने इनकम स्टेटमेंट में पुट कर लिया ना, इस दफा आप 8,000 दोबारा नहीं पुट करेंगे बिकॉज वो डबल काउंटिंग में आ जाएगा. आप इस बार 36 में से 8 माइनस करके 28,000 ही पुट करेंगे. डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी अगेन यू कैन सी दैट ओवर देयर 2013 8,000, 14, 4,000 एंड 12 टू 12,000. यानी कि एक चीज को हमने डेफर्ड टैक्स कर दिया है. नहीं, दैट इज नोन एज डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी. द डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी अकाउंट अपीयर इन 2014 वो कुछ इस तरह का होगा. Now let's see another example so you have much clear idea. Starfleet Corporation has one temporary difference at the end of the 2012 that will reverse the
कॉस्ट एंड कॉस्ट द टैक्सेबल अमाउंट ऑफ 55,000, यानी टेम्परेरी डिफरेंस कितना एग्जिस्ट कर रहा था, एक ही कर रहा था, जिसने जिसकी वजह से क्या होगा, टैक्सेबल अमाउंट रिवर्स हो जाएगी, यानी वो डिफरेंस की वजह से हमारी अगले सालों की टैक्सेबल अमाउंट आ जाएगी, दैट इज 55,000 इन 2013, 60,000 2014, 75,000 इन 2015. स्टार फ्लीट प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम ऑफ 2012 4 लाख एंड टैक्स रेट इज 30% फॉर ऑल ईयर, देयर इज नो डेफर्ड टैक्स एट द बिगनिंग. अब 4 लाख उसकी इनकम थी जिसमें से टेम्परेरी डिफरेंस एग्जिस्ट कर रहा था, और टेम्परेरी डिफरेंस इतना एग्जिस्ट कर रहा था कि उसमें से उस डिफरेंस को हमने फर्दर ईयर में कैलकुलेट किया तो टैक्सेबल अमाउंट कितनी आ रही है, 60,000, 75,000 और साथ ही 55,000. सो कंप्यूट टैक्सेबल इनकम एंड इनकम टैक्स पेबल फॉर बोथ 2012 एंड प्रिपेयर जनरल एंट्री. फर्स्ट टॉकिंग अबाउट योर ओवरऑल फाइनेंशियल इनकम कितनी 2012 की, 4 लाख. 4 लाख हमारे पास फाइनेंशियल इनकम थी. नेक्स्ट ईयर की टैक्सेबल अमाउंट कितनी आ रही थी, 55,000, 60,000, 75,000. ये हमारे पास क्या आ रही थी, फ्यूचर की टैक्सेबल अमाउंट. वो कह रहा है कि इतनी इतनी अमाउंट जो है फ्यूचर में टैक्सेबल आ रही है, यानी कि इतनी ज्यादा फर्स्ट ईयर में एडअप हो गई थी. लेकिन याद रखें टेम्परेरी डिफरेंस उस वजह से आता है कि आपको रेंट जो है वो सारा का सारा जितना रिसीव हुआ है वो आपने फौरन ही उठा के किस में डाल दिया, इनकम में डाल दिया. अब टैक्स वाले कहते हैं नहीं, ये आपने एडिशनल में रख दिया, आपको इतनी इनकम जितना उस पीरियड का है सिर्फ आपने उसको रखना है, बाकी पीरियड अगले पीरियड में शिफ्ट कर देना है. हमने वो शिफ्ट नहीं किया, लेकिन वो टैक्स वाले कह रहे हैं कि वो जो अमाउंट टेम्परेरी डिफरेंस बिकॉज ऑफ सारा जो हमें रेंट मिल गया उसकी वजह से आया था वो आपने फर्दर ईयर में डिवाइड करना है. तो उसने फर्दर ईयर में डिवाइड किया, तो यहां पे क्या गया, 55,000, 60,000 एंड 75,000. सो दैट मीन्स इन तीनों को एड करें तो कितना आ रहा होगा, 55,000 प्लस 60,000 प्लस 75,000, आई थिंक इट इज राउंड अबाउट 190,000. तो 190,000 आ गया. तो इसका मतलब है जो हमारे पास टोटल इनकम आ रही टैक्सेबल की वो एक्चुअल में कितनी आ रही थी 2012 में, 210,000. देन 55,000 नेक्स्ट ईयर, 60,000 नेक्स्ट ईयर एंड 75,000 उससे भी नेक्स्ट ईयर. सो ये हमारे पास क्या आ गया, दैट इज आर होल ओवरऑल कि हमें कितनी हमें हर साल का टैक्सेबल अमाउंट है. अब वो कह रहा है जिस जिस तरह से रेंट रिकग्नाइज हुआ उतनी उतनी अमाउंट हर दफा टैक्सेबल रखें. तो हमने 30% रेंट लगाया तो कितना आ रहा है इनकम टैक्स, 63,000 इन द फर्स्ट, 16,500, 18,000 एंड 22,500. अब ये जो तीनों चीजें ये क्या कहलाएंगी, 16,500, 18,000 एंड 22,500 ये क्या कहलाएंगी आपकी, ये कहलाएंगी डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी. ये सारा का सारा हमने टैक्स क्या कर दिया है, डेफर कर दिया है. क्या कर दिया, ये हमने डेफर कर दिया है. और जब डेफर हो गया तो इसका मतलब है दैट इज ऑफ डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी. इनकम टैक्स कितना है, 33,000. टोटल हमने इनकम टैक्स कितना देना है, 1,20,000, क्योंकि इन चारों को प्लस, तीनों को प्लस करें, सॉरी चारों को 63,000 प्लस 16,500, 18,000 प्लस करें और देन 22,500, तो टोटल इनकम टैक्स हमारे पास आ जाएगा. इसका मतलब है डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी क्या है, जो अभी हमने वी आर नाउ रिक्वायर्ड टू पे आर टैक्स ऑन दीज अमाउंट, तो दैट मीन्स कि हमने इस पे टैक्स पे करना है, क्योंकि ये हमने एक्सेस में काट लिया था एक्सपेंस. जब एक्सेस में एक्सपेंस काटते हैं तो जितना एक्सेस में होता है उसकी हम टैक्स नहीं पे करते, फिर उसको हम लोग फर्दर ईयर में जब रियलाइज हो रहा होता है तो हम तब उसे कैलकुलेट करके रियलाइज कर रहे होते हैं. नाउ लेट्स सी अनदर एग्जांपल सो यू हैव मच क्लियर आइडिया. ड्यूरिंग 2012 चिनेनगम इनकॉर्पोरेशन एस्टिमेटेड इट्स वारंटी कॉस्ट related to sales of microwave oven to be 500,000 paid evenly among 2 years. 2 years mein wo among hai aur wo kitni hai warranty cost. For book purpose, in 2012, Chinningham reported warranty expense and related estimated liability for warranty of 5 lakh. 2012 mein usne report ki in its financial statement, for tax purpose, the warranty deduction is not allowed until paid. हमने वारंटी के डिडक्शन तो कर ली है, लेकिन टैक्स पर्पस के लिए वारंटी टैक्स तब तक अलाउ नहीं कर सकते जब तक आप उसे के लिए पे ना कर दें. सो दैट मींस पर बुक एस्टिमेटेड लायबिलिटी फॉर वारंटी कितनी आ रही है, 500,000, वेयर एज पर टैक्स रिटर्न वो इसे कुछ भी नहीं इंक्लूड कर रहा. तो दैट मींस देयर वुड बी अ सम टेंपरेरी डिफरेंस कि जैसी वारंटी कॉस्ट हो जाएगी तो हम कहेंगे दैट इज नाउ बीइंग टैक्स्ड. सो हाउ इट इज गोइंग टू बी डू, देखें 5 लाख 2012 में थी तो उसका क्या हो गया, 2.5 लाख 2013 में और 2014 में 2.5 लाख. कंप्यूटर कम्युलेटिव टेम्परेरी डिफरेंस क्या, टैक्सेबल इनकम हायर देन प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम, और फ्यूचर डिडक्टेबल्स कितने आ रहे, टैक्स इनकम लोअर देन प्री टैक्स
इनकम, यानी कि यहाँ पे टैक्स टैक्सेबल इनकम जो है वो हायर है देन फाइनेंशियल इनकम, वहां पे टैक्सेबल इनकम लोअर देन फाइनेंशियल इनकम है. व्हेन कनिंग पेज अ वारंटी लायबिलिटी इट रिपोर्ट इट एज एक्सपेंस फॉर टैक्स पर्पस, यानी कि जैसे ही वो पे करेगा वारंटी के लिए तो वो क्या करेगा, इसे एज अ एक्सपेंस पुट करेगा एज अ फॉर टैक्स पर्पस. Cunning reports this future tax benefit on December 31st, 2012. कब रिपोर्ट करेगा टैक्स बेनिफिट? ऑन December 31st, 2012. बैलेंस शीट एज डेफर टैक्स. तो कैसे होगी एंट्री देखिएगा. सो फर्स्ट वो तो एंट्री हम आगे देखते हैं, लेकिन फर्स्ट देख लेंगे डेफर टैक्स, क्योंकि इसके अंदर रिक्वायर्ड है कि डेफर टैक्स एसेट भी एक टर्म आ जाएगी. तो फर्स्ट वी आर गोइंग टू स्टडी कि डेफर टैक्स एसेट क्या है. द डेफर टैक्स एसेट रिप्रेजेंट द इंक्रीज इन टैक्स रिफंडेबल, यानी कि अगर टैक्स कहीं पर हमने ज्यादा दे दिया उसको रिफंड करना है इन फ्यूचर ईयर एज अ रिजल्ट ऑफ deductible temporary difference existing at the end of year in future, और वो किसमें से हो रहा है? As a result of deductible temporary difference. Deductible temporary difference होता है existing at the end of current year, यानी at the end of current year जो exist कर रहा होता है. So that is known as deferred taxes. On the easy notes मैं यही कहूंगा कि when there is higher deferred tax liability on the debit side तो उसे कहते हैं deferred tax asset, और अगर liability side में credit भी ज्यादा होगा तो उसे हम कहेंगे deferred tax liability. Now see level for the deferred tax asset. Hunt को accrues a loss and related liability of $50,000. क्या करता है वो? Accrue a loss and related liability of $50,000 for 2012. Financial report for financial reporting purpose because pending litigations. Hunt cannot deduct this amount for tax purpose until the period it pays the liability expected in 2013. यानी ये कब पे होनी है? That is in 2013. बुक बेसिस ऑफ लिटिगेशन कितनी है? 50,000. टैक्स बेस ऑफ लिटिगेशन एबिलिटी जो है लायबिलिटी वो जीरो पुट हो रही है. तो कम्युलेटिव टेम्परेरी डिफरेंस कितना है? 50,000 का. टैक्स रेट निकाला तो दैट इज 20,000. तो दैट होल इज नोन एज डेफर्ड टैक्स एसेट. ये क्या कहलाएगा? डेफर्ड टैक्स एसेट. बिकॉज ये क्या आ रहा है यहां पे? उसने कहा जी बुक वैल्यू पे 50,000 आ रहा है, टैक्स में नहीं आ रहा, तो टैक्स की बचत हो गई ना. तो जब टैक्स की बचत हो गई तो इसका मतलब है कम्युलेटिव टेम्पररी डिफरेंस कितना? 50,000 का आ रहा है. तो दैट इज नोन एज डेफर्ड टैक्स एसेट एट द एंड ऑफ 2012, दैट इज ऑफ 20,000. अब डेफर्ड टैक्स एसेट कितना? 20,000 आ रहा था, बिगनिंग एंडिंग निकल आया, बिगनिंग जीरो था. टैक्स एक्सपेंस कितना आया जी? यहाँ पे वो आ रहा है बेनिफिट जो आ रहा है हम लोग के पास डेफर टैक्स एक्सपेंस से, कितना नहीं हमें देना पड़ा वो कितना है? 20,000. और करंट टैक्स एक्सपेंस कितना है? 100,000. तो टोटल हमें मिला के कितना टैक्स एक्सपेंस देना है? दैट इज ऑफ 80,000. मींस जो हमारे पास टैक्स डिफरेंस आ रहा है हमने क्या किया? उसी को हमने मैंने यूज किया और उसी की वजह से हमने टैक्स एक्सपेंस कम किया, क्योंकि ये जो बाकी था वो एडजस्ट हो गया एज अ इनकम टैक्स एक्सपेंस एंड दैट इज ऑफ 80,000. इफ यू सी इन द प्रीवियस स्लाइड यू कैन सी दैट द कम्युलेटिव टेम्पररी डिफरेंस कितना? 50,000 था, जिसमें हमने टैक्स क्या किया? हमने डेफर कर दिया. क्या कर दिया उसे? हमने डेफर टैक्स एसेट हमने उसे बना दिया कि ये हमारे पास डेफर टैक्स एसेट है, यानी इसके ऊपर हम लोग पे कर चुके हैं, यानी कि हम लोग रिलेटेड लायबिलिटी से पे कर चुके हैं. बिकॉज इट मीन्स कि ये हमारे पास इसका हमने पे कर दिया है और डेफर टैक्स कितना आ रहा है? दैट इज ऑफ 20,000, यानी इतना हमने डेफर टैक्स एसेट कर लिया है. देखें जैसे हमारे पास डेफर टैक्स एसेट की पिछली एग्जांपल रिप्रेजेंट द इंक्रीज इन टैक्स रिफंडेबल, यानी ये टैक्स हमारे पास क्या होना है? रिफंडेबल होना है इन फ्यूचर ईयर एज अ रिजल्ट ऑफ डिडक्टेबल टेम्पररी डिफरेंस, कि जैसे जैसे वो एक्सपेंस होता जाएगा वो कम होता जाएगा और वो सारा का सारा कंप्लीट रिमूव हो जाएगा. तो दैट मींस रिलेटेड लायबिलिटी क्या थी? वो 50,000 थी, जिसके ऊपर हम लोगों ने टैक्स निकाला तो 20,000 आ रहा था. उसने कहा 20,000 आपको विद द पैसेज ऑफ टाइम जिस तरह आप सर्विस की इनकर होती जाएगी तो ये आपको वापस हो जाएगा, यानी टैक्स को कम करेगा. तो इन अदर वर्ड इट इज नोन एज डेफर्ड टैक्स एसेट. सो दैट मीन्स इट इज ऑफ 80,000. Hunt makes the following entry on 2012. अब एंट्री भी तो करनी है ना उसने 2012 के एंड में. क्या एंट्री होगी? इनकम टैक्स एक्सपेंस 80,000, देन डेफर्ड टैक्स 20,000 एंड देन इनकम टैक्स पेएबल 100,000. यानी जो एडिशनल ज्यादा कट गया था आपका टैक्स वो था 20,000 का, जिसे हमने कहा था डेफर्ड टैक्स एसेट जो रिफंडेबल था. तो हमने क्या किया? इनकम टैक्स एक्सपेंस और उन दोनों को मिलाया और कहा जी इनकम टैक्स पेएबल इज दिस मच. Computation of income tax expense for 2013 का कैसे होगा? Deferred tax asset at the end of 2013 कोई नहीं थे, 2012 का कितना था? 20,000. तो that means deferred tax expense कितना? 20,000. Current expense कितना है जी? That is 140,000. अब ये tax asset जो था ना उसको क्या करना है? हमने add करना है. अब ये deferred tax asset था, that means that would be now be
paid. The deferred tax asset kitna 20,000 aaya and then 140,000 that relates to the 160,000. Yani total humne kitna dena hai income tax expense? That is of 160,000 because deferred tax asset at the end of kya tha 2013 koi nahi tha. Iska matlab hai 20,000 ke 20,000 humne kya kiya hai? Pay kar diya. Yani ki humne usse pay कर दिया है. तो जब हमने पे किया तो दैट मींस इट नाउ बीइंग इक्वल्स टू द ओवरऑल 160,000. दैट इज इक्वल्स टू 160,000. यानी एंड ऑफ ईयर कुछ नहीं था, यानी कि एंड ऑफ ईयर माइनस बिगनिंग, तो दैट इज ऑफ माइनस 20,000. करंट टैक्स एक्सपेंस दैट इज आल्सो माइनस 140,000. दैट इज इक्वल्स टू 140,000. दैट इज नोन एज डेफर्ड टैक्स एक्सपेंस. इसे क्या कहेंगे हम? डेफर्ड टैक्स एक्सपेंस. Now, deferred tax asset, and now how Hunts makes the following entry at the end of 2013 to record the income tax. Now, अब यहाँ पे वो क्या करेगा? इसकी एंट्री पास करेगा. अभी देखिए हमने पिछले में क्या किया था. सबसे पहले हमने कहा जी हंट को जो 2012 में था 50,000 का जो उसे कॉस्ट लगनी थी, उसने क्या हुआ, वो उसकी कॉस्ट उसमें एड अप हो गई कि 4,000 की उसने एडिशनल कॉस्ट थी लेकिन इनकर नहीं हुई थी, उसने अभी रिकॉर्ड नहीं की थी, उसके लिए उसने पहले ही टैक्स पे कर दिया था. इसका मतलब वो टैक्स ऑलरेडी पेड था, तो इसका दैट इज नोन एज डेफर्ड टैक्स एसेट. हमने उसको रिफंड कराया, हमने कहा जी 100,000 था, 80,000 हो गया कि बिकॉज वो था. लेकिन जब हमने 2013 में देखा तो उसके पास कोई उस टाइम डेफर्ड टैक्स नहीं था. इसका मतलब 20,000 जो थे वो पे कर दिए गए थे. जब 20,000 पे कर दिए गए थे तो दैट मींस दैट इज नाउ बीइंग 140 प्लस 20,000 दैट इज 160,000. तो इनकम टैक्स एक्सपेंस कितना हुआ? 160. डेफर्ड टैक्स एसेट कितना था? दैट इज 20,000 जो दिया गया, यानी टैक्स एसेट पड़ा हुआ था ना. And that is income tax payable 140,000. That is cumulated to form overall 160,000. Now, deferred tax asset. देखें 2012 में क्या है? Debit आया ना. तो जब debit आया तो इसका मतलब है कि उतनी amount से हमारा tax बच जाएगा. क्या होगा? हमारा उतनी amount से tax बच जाएगा. तो इसका मतलब है मैंने 50,000 जो additional deduction की थी उसपे क्या हुआ? Tax बच गया था. तो दैट मींस 20,000 जो था वो हमारे पास टैक्स एसेट था जो मैंने यूज किया और जिसकी वजह से मेरे पास इनकम बच गई. लेकिन उससे नेक्स्ट ईयर वो जो 20,000 था वो हमने पे तो करना है ना. जब हमने उसे पे करना है तो दैट इज ऑफ 20,000. सेम इज द केस अगर मैं इसे कहूं ये डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी में अगर डेबिट बैलेंस आ जाए ज्यादा और क्रेडिट कम हो जाए तो दैट इज नोन एज डेफर्ड टैक्स एसेट. कि मैंने टैक्स ज्यादा दे दिया है, रिफंड होना है अब. तो इसमें क्या हुआ था? जब फर्स्ट ईयर में 50,000 की एडिशनल एक्सपेंस था जो डिडक्ट होना था वो नहीं हुआ, वो उसमें से नहीं हुआ. तो इसका मतलब है उतने का मैंने क्या किया वहां पे ओवरऑल डेफर्ड टैक्स एसेट बन गया कि मैंने जो टैक्स उस चीज का भी टैक्स दे दिया जो अभी इनकर नहीं हुई थी. लेकिन जब वो इनकर हुई 2013 में हुई और जब वो 2013 में हुई तो दैट मींस दैट वुड बी एडजस्टेड बाय 20,000. तो दैट मींस द एंट्री टू रिकॉर्ड इनकम टैक्स एट द एंड ऑफ ईयर रिड्यूसेस द डेफर्ड टैक्स एसेट. यानी डेफर्ड टैक्स एसेट को क्या कर दिया उसने? रिड्यूस कर दिया बाय 20,000. देखें यहां पे कंफ्यूज ना होइएगा, इट्स अ बिट कंफ्यूजिंग, लेकिन इसे यहां पे कंफ्यूज नहीं करना. दैट हैज द इंपॉर्टेंट पोर्शन ऑन ओवरऑल ऑफ इट. कि ये पूरे पोर्शन में एक ओवरऑल इसके ऊपर एक वर्किंग है कि सबसे पहले उसने कहा जी मेरे 50,000 का एडिशनल खर्चा है लेकिन अभी रिपोर्ट नहीं हुआ. रिपोर्ट किया तो पता लगा जी ओवरऑल इनकम जो है वो आपकी साइड पे जो है वो 50,000 शो नहीं हो रहा लेकिन उसे बाकी लोग जो आपकी जो दूसरे हैं वो वहां पे शो कर रहे हैं. एज यू कैन सी इन आर प्रीवियस स्लाइड्स इन द स्टार्ट, तो यहां पे क्या हो रहा था एग्जैक्टली कि वहां पे वो कह रहा है कि 50,000 का हो रहा है, बुक बेसिस कह रही है 50,000 हो रहा है, टैक्स बेसिस कह रही है कोई एक्सपेंस नहीं हो रहा. तो इसका मतलब क्या हुआ? हमने वो एक्सपेंस एडिशनल में पे कर दिए. तो जब हमने वो एक्सपेंस एडिशनल में पे कर दिए हैं तो हमारे पास क्या आ रहा है वहां पे कि वो जब एक्सपेंस टैक्स में शो हो रहा है बुक में, वो कह रहा है कि बुक में शो हो रहा है ठीक है हम नहीं मानते लेकिन टैक्स वाले. तो इसका मतलब है वो जो 50,000 का एडिशनल एक्सपेंस हुआ था होना था उसके लिए आपने ऑलरेडी टैक्स पे कर दिए. जब आपने उसके ऊपर ऑलरेडी टैक्स पे कर दिया तो इसका मतलब है वो हमारा क्या बन गया? टैक्स एसेट बन गया. नाउ विद द पैसेज ऑफ टाइम हम क्या करेंगे उसका टैक्स अब जब काटना है हमने तो हम डेफर्ड टैक्स एसेट नेक्स्ट ईयर जब 2012 कंप्लीट होगा तो हमने जब टैक्स काटना है तो कितना आ रहा है? दैट इज 80,000 बिकॉज 20,000 प्रीवियस वाला एडजस्टेड आ रहा है. तो हमने 100,000 में से 20,000 माइनस की तो द रिजल्ट वुड बी 80,000 और उसके ऊपर हमने एंट्री पास कर दी. बट व्हेन वी टॉक अबाउट द अदर वन यानी अब हम 2013 की बात करते हैं तो डेफर्ड टैक्स एसेट एट द एंड ऑफ 2013 कुछ नहीं था बल्कि डेफर्ड टैक्स एसेट डेबिट बैलेंस था किसमें? 20,000 का. तो जब 20,000 का डेबिट बैलेंस था तो इन दैट केस वी से दैट देयर इज अ सर्टन डिफरेंस. किस तरह आ रहा है? टैक्स एसेट एट द एंड ऑफ 2013 कुछ नहीं था ठीक है ना, लेकिन बिगनिंग में कितना था? दैट इज 20,000.
इसका मतलब है हमने ये जो 20,000 है ये इस दफा क्या किया है, इसे क्रेडिट कर दिया. और क्रेडिट कब होता है, जब हम लोग व्हेन वी आर गोइंग टू सी इट और व्हेन वी आर गोइंग टू पे इट. डेफर्ड टैक्स एक्सपेंस कितना आ रहा है, 20,000 प्लस करंट एक्सपेंस कितना है, 140,000. ये दोनों को हमने ऐड किया तो हमारे पास इनकम टैक्स एक्सपेंस कितना आ रहा है, 160,000. एंड द एंट्री वुड बी लाइक दिस, इनकम टैक्स एक्सपेंस, डेफर्ड टैक्स एसेट एंड इनकम टैक्स पेएबल 140,000. Now, deferred tax asset, the entry to record the tax income tax expense at the end of year, 2012 में क्या हुआ था, उसकी एंट्री की थी 20,000 की, कि हमने कहा था ये हमने ऑलरेडी पे किया हुआ, ये हमने माइनस कर दिया. लेकिन 2013 में क्या हुआ कि ये जो हमने पे किया हुआ था अब ये खत्म हो गया, हमने जो इसकी बैलेंस लिया था वो खत्म हो गया. यानी 1,00,000 जो हमने देना है उसमें से हमने पुराना रिफंड तो किया है, वो पहले आ गया, लेकिन अब वो रिफंड के बाद भी जो बचा है वो इसी तरह आएगा जिस तरह आपने प्रीवियस को हमने पे करना है. फॉर एग्जाम्पल हम भी एक और एग्जाम्पल देखते हैं, सो यू हैव अ मोर क्लियर ऑब्जर्वेशन. कोलंबिया कॉर्पोरेशन हैज वन टेम्पररी डिफरेंस एट द एंड ऑफ 2012 दैट विल रिवर्स एंड कॉज डिडक्टेबल अमाउंट 50,000. 2013 65,000, 2014 40,000, 2015 कोलंबिया प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम फॉर 2012 इज 200,000 एंड टैक्स रेट इज 34%. देर इज नो डेफर्ड एट द बिगनिंग ऑफ 2012. अज्यूम the 34 cost tax rate, compute taxable income, income tax payable and prepare journal entry. First one, kitni thi amount? 200,000, then 50, 65 and 40. Toh kitna ban jayega? Almost 50 plus 40, 90, 90 plus 6, 150, 155. Ye humne minus kiya toh humare paas kitna hai? 355,000 aa gaya. Toh humne iske upar jab tax kaata in har jagah pe toh humare paas kitna aa raha hai? 17,000. 20,000, 22,000, 113,600. तो हमारे पास deferred tax asset कितने का आ रहा है? That is of 52,700. यहाँ गौर से देखें तो सब चीजें वही चल रही हैं. अब वो temporary difference जो आ रहा है, आपने उसको क्या किया है? यहाँ पे totally things देखें reverse पे हैं. वहाँ पे क्या था? Financial income हमने ज़्यादा report कर दी थी. यहाँ पे हमने income कम report की थी. We have added it. क्या हुआ? हमने इनकम कम रिपोर्ट की थी, फाइनेंशियल और टेम्पररी डिफरेंस जो था वो रिवर्स पे गया था. यानी 1,55,000 हमें ज्यादा रिकॉर्ड करनी थी. ये एक आपको डिफरेंस बताएगा कि डेफर्ड लायबिलिटी और डेफर्ड टैक्स एसेट में कैसे डिफरेंस होता है. यानी मेरे जो अपनी इनकम है वो अंडरस्टेट की हुई थी बाय 155,000, तो 135,000 आ गया. अब जब मैंने अंडरस्टेट की हुई थी तो इसका मतलब है मेरे पास 155,000 है, उसके ऊपर मैंने टैक्स कट चुका होगा. क्योंकि देखें आपने जब उसको बढ़ा दिया तो इसका मतलब है कि फ्यूचर में वो टैक्स एसेट आपके पास है. देखें पहले हमने क्या किया था, 4,02,90,000 था, तो पीछे बचा तो 2,00,000 को हमने सारे में डिवाइड कर दिया था, जिसे हमने कहा था कि ये टैक्स लायबिलिटी है कि इतनी अमाउंट पे हमने पे नहीं किया था. यानी इतनी अमाउंट से हमारा ओवरऑल टैक्सेबल इनकम रह गई थी. यहां पे क्या हुआ, ओवर रिवर्स हुआ है. यहां पे हमारे पास 20,000 जो था वो अंडरस्टेट हुआ था बाय 155,000, तो दैट लीड्स टू द 355,000. तो इसका मतलब है जो बाकी बचेगा उस पे हम लोग क्या करेंगे, टैक्स को डिडक्ट करेंगे. दैट इज आर नोन एज डेफर्ड टैक्स एसेट. इसे क्या कहेंगे हम, डेफर्ड टैक्स एसेट. तो दैट मीन्स टैक्सेबल इनकम 355,000, 50,000, देन 65,000, देन 40,000. तो ये जितनी भी चीजें आएंगी इसे हम कहेंगे डेफर्ड टैक्स एसेट, कि हमने जो एक्सपेंस जो आज हमने इसमें रिकॉर्ड कर ली है उसके ऊपर एक्चुअली आगे जाके हमें टैक्सेस के ऊपर एसेट है. यानी दैट इज नोन एज डेफर्ड टैक्स एसेट. एंड देन टैक्स इनकम टैक्स पेएबल 120,700 एंड देन इनकम टैक्स एक्सपेंसेस 68,000. यानी कितना है वो, 68,000. So that is our total, you can say that overall income tax payable जो हमने देना है, यानी 120,700 minus 52,700, तो हमारे पास आंसर क्या आता है, 68,000. तो यहाँ पे पहले क्या हुआ था, 4,00,000 minus 190,000. हमने कहा था ये temporary difference आया था कि ये वाली amount further में जाके taxable है. यानी कि हमने जो जो expense जो थे वो हमने क्या किए थे, उसमें से नहीं निकाले थे, expenses उसमें ही पड़े रहे थे. क्या पड़े रहे थे, उसमें ही एक्सपेंसेस रहने दिए थे. तो जब एक्सपेंसेस रहने दिए तो आपका क्या हुआ, फाइनेंशियल इनकम बढ़ गई थी. हमने कहा नहीं, इसमें से ये आप एक्सपेंसेस निकालें. तो जब उसमें से एक्सपेंसेस निकाले तो पूरे 1,90,000 निकाल दिए थे सारे के सारे अगले सालों के एक्सपेंसेस. तो इसका मतलब है 190,000 जब हमने सारे निकाल लिए, तो इसका मतलब है उस 190,000 की जो सर्विसेज हैं वो बाय द टाइम मिलेंगी ना हमें. तो जैसे जैसे उसकी सर्विस मिलती जाएंगी आपके इनकम टैक्स कटता जाएगा, जिसे हमने कहा था डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी, कि अभी हमने उस एक्सपेंस पे टैक्स देना है. यहां पे हमने क्या किया है कि वो एक्सपेंस जो ऑलरेडी उसमें क्या था, सब्ट्रैक्ट कर रहे थे ना, कि वो एक्सपेंस ओवर द टाइम डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है. यहां पे क्या हो रहा है कि वो एक्सपेंस हमने
जानबूझ के निकाल दिया था. क्या कर दिया था वो हमने? एक्सपेंस जानबूझ के निकाल दिया था. तो उसे हमने क्या किया है? वापस एड अप करना है. यानी कुछ ऐसा एक्सपेंस था जो हमने ऑलरेडी इसमें से क्या कर दिया था? डिडक्ट कर दिया था. क्या कर दिया था हमने? उसे डिडक्ट कर दिया था और उसके बाद हमने इसके ऊपर कैलकुलेशंस की थी. तो जब एक्सपेंस डिडक्ट हो तो टैक्स क्या हो जाता है? कम हो जाता है ना. तो यहां पे जब टैक्स कम हो जाता है तो इसका मतलब है बेशक इस एक्सपेंस ने टैक्स कम कर दिया, लेकिन अगर ये एक्सपेंस फ्यूचर ईयर में होना है तो उसे फ्यूचर ईयर में इस एक्सपेंस के ऊपर भी टैक्स लगना है. लेकिन जब आपने कोई टैक्स कोई एक्सपेंस उसमें से ऑलरेडी रिमूव कर दिया था और तब हमने टैक्स कैलकुलेट किया था, तो उसे हमने क्या किया? वापस एड बैक कर दिया. क्या कर दिया? उसे हमने दोबारा वापस एड बैक कर दिया. दैट इज फॉर टेम्परेरी डिफरेंस ऑफ 155,000. तो ये 155,000 जो आएगा, दैट मींस इट लीड्स टू 355,000. यानी 355,000 की टैक्सेबल इनकम आई है. यानी ये वो एक्सपेंस इसमें एड अप किया गया है जो हमने फ्यूचर में जाके हमें इसके ऊपर मिलना था. अब ये एक्सपेंस एड अप कर लिया गया है, तो इसका मतलब है कि एक्सपेंस एड अप है, दैट मींस 355,000 इसके अंदर आ गया. इसका मतलब है कि मैंने क्या करना है? अब 120,000 मैंने पे कर दी. इसका मतलब मैंने जो फ्यूचर ईयर में एक्सपेंस होना है उसकी पेमेंट कब कर दी है? आज ही कर दी है. जब मैंने उसकी पेमेंट आज ही कर दी है तो इसका मतलब है फ्यूचर में ये एक्सपेंस लगेगा, और फ्यूचर में जब ये एक्सपेंस कम होगा तो इसका मतलब है ये एक्सपेंस मैंने ऑलरेडी पे किया हुआ है. 17,000 ये भी पे किया हुआ है, 22,100 ये भी पे किया हुआ है, 13,600 ये भी मैंने पे किया हुआ है. तो दैट लीड्स टू द डेफर्ड टैक्स एसेट. इसे क्या कहेंगे हम? डेफर्ड टैक्स एसेट. इसे हम कहेंगे दैट कम्युलेट्स टू फॉर्म ओवरऑल योर एसेट, बिकॉज ये वो टैक्स है जो आपने ऑलरेडी पे कर दिया है. और इसीलिए इनकम टैक्स एक्सपेंस कितना आ रहा है? 68,000. यानी इतने का हमारे पास इनकम टैक्स एक्सपेंस था. पहले में क्या था? हमने एक्सपेंस ज्यादा कैलकुलेट कर दिया था और उस एक्सपेंस पे टैक्स नहीं दिया था. तो वो क्या हुआ था? ओवर द पीरियड ऑफ टाइम्स वो दोबारा से उस पर टैक्स लगा था, जिसे हमने कहा था लाइबिलिटी, दैट वी आर लाइबल टू पे दैट टैक्स. बट यहां पर हमने ऑलरेडी टैक्स दे दिए. जब हमने उस एक्सपेंस पे ऑलरेडी टैक्स दे दिया तो इसका मतलब है कि वो हमारे पास एड अप हो गया और उसे हमने विद द पैसिव टाइम डिक्रीज करना है. द कंपनी शुड रिड्यूस द डेफर्ड टैक्स एसेट बाय वैल्यूइंग अलाउंस एंड इट इज मोर लाइकली देन नॉट दैट इट विल नॉट रियलाइज सम पोर्शन ऑफ ऑल डेफर्ड टैक्सेस. मोर लाइकली देन नॉट मींस लेवल ऑफ लाइकलीहुड ऑफ एटलीस्ट स्लाइटली मोर देन 56. यानी मींस क्या है? लाइकलीहुड ऑफ एटलीस्ट स्लाइटली मोर देन 50%. द कंपनी शुड रिड्यूस अ डेफर्ड टैक्स एसेट. उसने क्या काम है? उसने डेफर्ड टैक्स को रिड्यूस करना है बाय वैल्यूएशन अलाउंस. किस तरह करना है? बाय वैल्यूएशन अलाउंस. And if it is more likely then not, अगर वो more likely तो उसे बिल्कुल नहीं करना, then it will not realize some portion or all portion of deferred tax asset. Let's see another example so you have a further clear idea. Callaway Corporation has deferred tax asset balance of $150,000 at the end of 2012. यानी deferred tax कितने? 150,000 due to single cumulative temporary difference of 375,000. 375,000 की difference की वजह से इतना tax asset बन गया है. At the end of 2013, the same temporary difference has increased cumulative to 500,000. Yani at the end kitna ho gaya? Wo 500,000 ho gaya. Taxable income kitni hai? 850,000. Tax rate 40% and no valuation account is in existing. Assume it is more likely than not that it is more likely than not that 30,000 of deferred tax asset will not realize. Yani 30,000 name wapis nahi milega. Prepare journal entry. First of all, कितना आ रहा है यहाँ पे? 2011 में उसकी टेम्परेरी डिफरेंस कितना? 375,000 पे हमने टैक्स लगाया. कितना आ रहा है? 150,000. 2012 आ गया. 2012 में क्या था? 725,000 वहां था. 125,000 क्यों? वो इंक्रीज हो गया. टेम्परेरी डिफरेंस कितना हो गया था? 375 से 1500. तो जो डिफरेंस था वो किस में आया? 2012 में. तो टोटल हमारे पास टैक्सेबल इनकम आई थी वो थी 850, जिसमें टैक्स काटा दैट इज 340. ये 340 हमारे पास टैक्स था. और 2013 में क्या हुआ है? कंप्लीटली टैक्स डिफरेंस जो था वो कितना था? 5000 था. यानी हमारे पास टेम्परेरी डिफरेंस जो था उसमें दोबारा ऐड कर दिया गया था 2011 में. 2012 में भी वो टेम्परेरी डिफरेंस ऐड कर दिया गया था. यानी इसका मतलब है हमारे पास टैक्स एसेट जनरेट हो गया था 5 लाख. 5 लाख में हमने निकाला तो हमारे पास कितना आ गया? दैट इज ऑफ 200,000. इनकम टैक्स एक्सपेंस कितना बन रहा है? नाउ एंट्री देखें यहाँ पे. 50,000 इज योर ओवरऑल डेफर्ड टैक्स एसेट एंड 290,000 इज योर इनकम टैक्स एक्सपेंस, दैट लीड्स टू 340,000. यानी क्या आ जाएगा? वो 340,000 बन जाएगा इन केस ऑफ योर ओवरऑल 2012. देखें यहाँ पे कितना आ रहा है, आपके एग्जैक्ट 340 आ रहा है. तो इसका मतलब ये इनकम टैक्स एक्सपेंस कितना है? 290 का. डेफर टैक्स एसेट कितना है? 500 का. दैट लीड्स टू द फॉर्म इनकम टैक्स पेबल ऑफ
340,000, यानी इनकम टैक्स एक्सपेंस क्या है 290,000. बट व्हेन वी टॉक अबाउट इनकम टैक्स एक्सपेंस अलाउइंग फॉर द डेफर्ड टैक्स एसेट, यानी कितना 30,000 उसे था कि नहीं मिलेगा, दैट मींस ये भी हमारा इनकम टैक्स एक्सपेंस हमें ही पड़ेगा. तो इसका मतलब है 30,000 एंड अलाउंस फॉर डेफर्ड टैक्सेस ऑल्सो 30,000 क्रेडिट. डेफर्ड टैक्स एसेट वैल्यूएशन अलाउंस, बैलेंस शीट प्रेजेंटेशन क्या होगी, एसेट कितना है जी, डेफर्ड टैक्स एसेट दैट इज 200,000, अलाउंस फॉर डेट कितना है 30,000 रखा हुआ है, डेफर्ड टैक्स एसेट कितना है नेट 170,000. इफ यू सी इन द प्रीवियस स्लाइड दैट अलाउंस फॉर डेफर्ड टैक्स, यानी ये हमें नहीं मिलना, जब हमें कोई चीज नहीं मिलनी तो इसका मतलब है डेफर करने का फायदा ही नहीं है, उसे डेफर्ड में से निकाल लिए तो हमारे पास क्या गया, डेफर्ड टैक्स एसेट नेट. इनकम स्टेटमेंट में इसे कैसे प्रेजेंट करना है और किस तरह की इसकी प्रेजेंटेशन आनी है इनकम में, इनकम टैक्स पेबल और रिफंडेबल प्लस माइनस चेंज इन डेफर्ड इनकम टैक्स, यानी कि या तो हम लोग प्लस करेंगे या माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा इनकम टैक्स एक्सपेंस. इन इनकम स्टेटमेंट और इन नोट्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट अ कंपनी शुड डिस्क्लोज अ सिग्निफिकेंट कंपोनेंट ऑफ इनकम टैक्स एक्सपेंस, यानी सिग्निफिकेंट ऑफ कंपोनेंट ऑफ इनकम टैक्स एक्सपेंस इसमें नजर आएगा. Given the previous information related to Chelsea, वही information लेके चल रहे हैं जो start की example थी Chelsea की, revenue 130, expense 60, earning before income tax 70, then income tax deferred और current दोनों add किए 28,000, then we have a net income of 42,000. Temporary difference, taxable temporary difference, deferred tax liability, deductible tax temporary difference, deferred tax asset. यानी कि वो difference जो deductible है, क्या है वो? वो डिफरेंस जो डिडक्टेबल है उसे हम कहते हैं डेफर्ड टैक्स एसेट, और टैक्स टैक्सेबल टेम्परेरी डिफरेंस कितना है दैट इज ऑफ नोन एज डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी, दैट इज द डिफरेंस बिटवीन टेम्परेरी डिफरेंस ऑफ टैक्स टैक्स टेम्परेरी टैक्सेबल टेम्परेरी डिफरेंस एंड डिडक्टेबल टेम्परेरी डिफरेंस. देखिए वहां पर टैक्सेबल का मतलब क्या है कि हमने एक एक्सपेंस ओवरचार्ज कर दिए तो उसका मतलब टैक्सेबल टेम्परेरी डिफरेंस है, यानी कि हमने उसका रेवेन्यू अनयूजुअल तौर पे ज्यादा शो किया है तो दैट मींस दैट इज नाउ बिकम टेम्परेरी टैक्सेबल डिफरेंस. तो 190 को हमने कहा जी आपने एडिशनल जो इनका चार्ज किया हुआ था तो हमने क्या किया इसे निकाल दिया उसमें से और हमारे पास एक्चुअल इनकम आ गई थी और उस बाकी 190,000 को हमने फ्यूचर में जिस तरह से सर्विस मिल रही थी हमने डिवाइड कर दिया. और डिडक्टेबल टेम्परेरी डिफरेंस क्या था, डेफर्ड टैक्स एसेट, कि जब हम लोगों ने कहा कि कोई चीज हमने उसमें से ऑलरेडी डिडक्ट करी थी उसे दोबारा ऐड करके फिर इंटरेस्ट काटा है और उसमें से जो ऑलरेडी एडिट थी उसको हमने रिड्यूस करके काटा है, तो इसका मतलब है जो हमें सर्विस रिड्यूस की है वो फ्यूचर में होनी है और फ्यूचर में उसका टैक्स हमें देना होगा, दैट इज नोन एज डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी. देन देयर इज अ कम दैट इज नोन एज स्पेसिफिक डिफरेंसेस दैट इज नोन एज परमानेंट डिफरेंसेस आर कॉज्ड बाय द आइटम एंटर इनटू द प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम बट नेवर इनटू टैक्सेबल इनकम, यानी कि एंटर प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम, कुछ ऐसे आइटम है जो प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम का पार्ट होते हैं बट नेवर एंटर इनटू द टैक्सेबल इनकम. एंड सेकंड क्या है, एंटर इनटू टैक्सेबल इनकम बट नेवर इनटू अ प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम, या तो वो टैक्सेबल इनकम में चले जाएंगे तो फाइनेंशियल इनकम में नहीं आएंगे और अगर प्री टैक्स फाइनेंशियल इनकम में आ गए तो वो टैक्सेबल इनकम में नहीं नजर आते. परमानेंट डिफरेंस अफेक्ट ओनली द पीरियड इन विच दे अकर, परमानेंट उसी पीरियड जिसमें वो हुए उसी को अफेक्ट करते हैं. दे डू नॉट गिव राइज द फ्यूचर टैक्सेबल और डिडक्टेबल अमाउंट, वो फ्यूचर की टैक्सेबल या डिडक्टेबल अमाउंट को गिव राइज नहीं देते, यानी उन्हें दोबारा से नहीं छेड़ते. देर इज नॉट डेफर टैक्स कॉन्सिक्वेंस टू बी रिकोगनाइज, कोई डेफर टैक्स कॉन्सिक्वेंस नहीं है जो रिकोगनाइज किए जाए. तो देखे ना वो कह रहे हैं दे डू नॉट गिव राइज टू फ्यूचर टैक्सेबल और डिडक्टेबल अमाउंट. नाउ स्पेसिफिक डिफरेंस में डू द फॉलोइंग टू जनरेट फ्यूचर डिडक्टेबल अमाउंट, आपने अगर निकालनी तो डेफर टैक्स एसेट है, फ्यूचर टैक्सेबल अमाउंट निकालनी तो डेफर टैक्स लाइबिलिटी है. एंड परमानेंट डिफरेंसेज दैट इज ऑल्सो बिंग देयर द मेकर्स. अब यहाँ पे मैं क्या करूँ, अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, गौर से देखिएगा, थोड़ी सी एक्टिविटी टाइप चीज है. द मेकर्स डेप्रिसिएशन सिस्टम इज यूज फॉर टैक्स पर्पस एंड स्ट्रेट लाइन डेप्रिसिएशन मेथड यूज फॉर फाइनेंशियल रिपोर्टिंग पर्पस. अब ये दोनों में डिफरेंस जो आएगा उसका क्या मतलब है कि आपके पास स्ट्रेट लाइन से कम आपने डेप्रिसिएशन काटी है, मेकर्स से क्या हुआ है डेप्रिसिएशन ज्यादा कटी है. तो इसे हम कहेंगे फ्यूचर टैक्सेबल अमाउंट, इसे क्या कहेंगे, फ्यूचर में ये टैक्सेबल अमाउंट होगी. So that is known as our overall makers, ठीक है. Landlord collects some rent in advance, वो कुछ current in rent in advance लेता है. Rent received are taxable in the period when they are received. तो इसका मतलब है future deductible amount. यानी कि हमने ज़ारा टैक्स सारे रेंट के भी टैक्स दे दिया लेकिन ये तो फ्यूचर में जाना है. जब फ्यूचर में जाना है तो हमने कहा दी दैट इज फ्यूचर डिडक्टेबल अमाउंट. और फर्स्ट वन क्या थी, दैट इज ऑफ फ्यूचर टैक्सेबल अमाउंट. Now the third one, expenses are incurred in obtaining tax exempt income. Yani expenses are incurred for obtaining tax exempt income. What is that? Abhi agar expense ho gaya to future mein
नहीं होंगे, तो दैट मीन्स इट्स अ परमानेंट डिफरेंस, यानी जो भी एक्सपेंसेस जो अब जरूरी है वो डिफरेंस रहेगा, वो आप उसे नहीं रोक सकते. फर्स्ट में देखें तो क्या था, वो कहता है मैकर्स डेप्रिसिएशन सिस्टम टैक्स पर्पस के लिए यूज की जाए, मैकर्स ज्यादा डेप्रिसिएशन काटेगी तो इनकम क्या आएगी, लो आएगी, और स्ट्रेट लाइन मेथड डेप्रिसिएशन से कटी तो यूज क्या आई, वो क्या हुई, दैट इज रिपोर्टिंग पर्पस. अब रिपोर्टिंग पर्पस से क्या आएगी, आपकी इनकम ज्यादा आएगी, और मैकर से आपकी इनकम लो आएगी. तो जब अगर वो इनकम लो आएगी तो टैक्स की अमाउंट भी कम आएगी. इसका मतलब है आप जो टोटल टैक्स एक्सपेंस है उसमें से कम अमाउंट पे करेंगे तो बाकी क्या चली जाएगी, दैट इज नोन एज फ्यूचर टैक्सेबल अमाउंट, यानी कि जो फ्यूचर में हमने टैक्स करनी है वो अमाउंट आ जाएगी. कॉस्ट ऑफ गारंटी एंड वारंटीज आर एस्टिमेटेड एंड अक्रूड फॉर फाइनेंशियल रिपोर्टिंग पर्पस, यानी कॉस्ट ऑफ गारंटी एंड वारंटी आर एस्टिमेटेड एंड अक्रूड फॉर फाइनेंशियल रिपोर्टिंग पर्पस. ये हमारा क्या कर देगा, फ्यूचर डिडक्टेबल अमाउंट आ जाएंगी, बिकॉज कॉस्ट ऑफ गारंटी जो है वो जब भी होगी तब वो इनकर हो जाएगी. Then installment sales of investment are accounted for by the accrual method for financial reporting purpose, the installment sale method, that is future taxable amount. Proceeds are received from the life of insurance company because of death of key officer, so that is permanent difference rahega. Then estimated loss on pending lawsuit or claim on or the accrued book, these losses are tax deductible in the period, so that is known as future tax deductible. Yani jab bhi ye losses incur honge aap tab bhi inhe record karenge. Now, permanent differences, Havico company report pre-tax financial income of 80,000 for 2012, yani 80,000 ki usne financial income report ki hai. The following items cause taxable income to be different than pre-tax income. Depreciation on tax return is greater than the depreciation of income statement. Ab yahan pe tax return ki depreciation zyada hai, income statement ki kam hai, by 16,000. Rent collected on tax return is greater than rent earned in income statement. Yani jo collect hua hai wo kam hai, wo zyada hai, yani tax return mein, then rent earned, yani jo rent collected hai wo zyada hai aur rent earned jo hai wo kam hai, that is by 27,000. Fine for pollution appears as an expense of 11,000 on income statement. Yani fine of pollution, that is now known as permanent difference. Now Havaki has a rate of tax is 30% for all years, and tax company expect that the report that to report taxable income in all future year, there is no deferred tax at the beginning of 2012. Financial income 80,000 thi, excess of tax depreciation क्या कर दिया हमने, excess of tax depreciations कर दिए. देखें पिछले वो क्या कह रहे हैं, tax depreciation on tax return is greater than the depreciation on income tax. जो भी आएगा वो हम कहेंगे 16,000 जो है हमने additional हमने pay करना है, यानी ये हमने क्या करना है, इसे pay करना है. Excess rent collected, excess में जो rent collect किया जाए, that is of 27,000. तो ये हमारे पास आ गया, फाइन आ गया, दैट इज ऑफ 11,000. तो दैट इज आर टोटल ऑफ 102,000. यानी रेंट जो है वो हमने क्या किया है, एडिशनल कलेक्ट कर लिया था, लेकिन अब उसके ऊपर टैक्स एसेट की तरह है, वो क्या है हमारे पास, टैक्स एसेट है कि हमने वन टाइम में ही सारा कैलकुलेट कर लिया था. तो नाउ दैट इज ऑफ एसेट, तो दैट मींस 80,000 प्लस 27,000 माइनस 16,000 प्लस 11,000, दैट इज 1,02,000. 30% टैक्स लगाया एंड दैट इज ऑफ 30,600. डेफर्ड एसेट कहां आएगा, गौर से देखिएगा, एक्सेस टैक्स डेप्रिसिएशन कहां आ रही है, दैट इज ऑफ लायबिलिटी, कि हमने क्या किया, हमने डेप्रिसिएशन कम काटी है, उन्होंने क्या किया, टैक्स डेप्रिसिएशन ज्यादा काटी, टैक्स कम भेजा, तो इसका मतलब है जो बाकी बचा हमने भेजना है. रेंट कलेक्टेड, जो ऑलरेडी हमने रेंट कलेक्ट कर रही है उस पर हमने ऑलरेडी टैक्स दे दिए फाइनेंशियल ईयर में, लेकिन वो हमें जब मिलेगा, जब हम लोग रेंट कलेक्ट हो जाएगा, तो इसका मतलब है दैट इज ऑन द डेबिट साइड, एंड दैट इज द सेम थिंग ऑन द deferred asset and deferred liability, that is 27,000 and 16,000, and then we have our income tax of 81,000 and 4,800. Income tax expense kitna hai hamare paas, dekhiyega. Pehle deferred tax asset, that is of 81,000, that is of debit balance. Then deferred tax liability, that is of credit balance 4,800. Income tax payable 30,600, and baki jo bach jayega usse hum kahenge 27,300 is your income tax expense. फ्यूचर टैक्स रेट्स होते हैं, प्रिविजन ऑफ फ्यूचर टैक्स रेट होता है. फ्यूचर टैक्स रेट्स इंक्लूड्स, द कंपनी मस्ट कंसीडर प्रेजेंटली इनेक्ट चेंजेस इन द टैक्स रेट दैट बिकम्स इफेक्टिव फॉर अ पर्टिकुलर फ्यूचर ईयर्स व्हेन डिटरमिनिंग अ टैक्स रेट टू अप्लाई द एग्जिस्टिंग टेम्पररी डिफरेंस. कहता है कंपनी को जरूर कंसिडर करना चाहिए प्रेजेंटली इनेक्ट चेंजेस इन द टैक्स रेट दैट बिकम इफेक्टिव ऑन अ पर्टिकुलर फ्यूचर ईयर, यानी उसे देखना चाहिए कि कितने हमारे पास चेंज आ रहे हैं और कितने पर्टिकुलर फ्यूचर ईयर्स में ये इफेक्ट करेगा. व्हेन डिटरमिनिंग द टैक्स रेट टू अप्लाई एग्जिस्टिंग कंपनी, रिविजन ऑफ फ्यूचर टैक्स रेट, व्हेन अ चेंज इन द टैक्स रेट इज इनेक्टेड, कंपनी शुड रिकॉर्ड इट्स इफेक्ट ऑन द एग्जिस्टिंग डेफर्ड इनकम टैक्स. जब भी टैक्स चेंज होगा उससे अपनी डेफर्ड इनकम टैक्स में ये शो करना होगा कि
now the tax rate is changed and that is now the new rate. Now net operating loss aagi NOL, that is new thing, tax minus deductible expense exceeds taxable revenue, yani ke wo यू समझ लें कि टैक्स माइनस डिडक्टेबल एक्सपेंसेस एक्सीड्स टोटल रेवेन्यू. द फेडरल टैक्स लॉ परमिट्स द टैक्स पेयर टू यूज द लॉसेस वन ईयर टू टू ईयर ऑफसेट प्रॉफिट, यानी जो लॉसेस हैं उसे आप वन या टू ईयर्स पे कैरी बैक या कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं. नाउ सी व्हाट द कैरी बैक एंड कैरी फॉरवर्ड इज. लॉस कैरी बैक बैक टू टू ईयर्स फॉरवर्ड 20 ईयर्स, यानी दो साल पीछे का हम लोग कैरी बैक कर सकते हैं, दो 20 ईयर फॉरवर्ड पे कर सकते हैं. लॉस मस्ट बी अप्लाइड टू अर्लीस्ट ईयर फर्स्ट, लॉस सबसे कब करना है, अर्लीस्ट ईयर में सबसे पहले रिकॉर्ड करना है. वो और से देखें 2012 है ना, 2012 है वो, दो साल पीछे लॉस कैरी बैक कर सकती है और 20 ईयर्स लॉस को कैरी फॉरवर्ड कर सकती है, दैट इज 20 ईयर्स. कैरी फॉरवर्ड में क्या होता है, मे अलेक्ट टू फोर को लॉस कैरी बैक एंड कैरी फॉरवर्ड लॉसेस 20,000, यानी उसके पास सिर्फ 20,000 का होता है कि आप जो लॉसेस हैं वो कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, यानी इस साल का लॉस अगले साल में एडजस्ट कर सकते हैं. कॉनलिन कॉर्पोरेशन है फॉलोइंग टैक्स इन्फॉर्मेशन, और से देखिएगा, टैक्सेबल इनकम 300,000, टैक्स रेट 35%, टैक्स पेड 105,000, 2011 325,000, 30,000 97,500, 2012 400,000, 30,000, 120,000, that is all. In 2013 Colin suffered net operating loss of 480,000, कितने का लॉस हुआ उसे, 480 का, which elected to carry back, उसने क्या कहा कि इसमें लॉस को कैरी बैक करूंगा. The enacted tax rate is 29%. The villa is record the entry of record as follow. First of all, 300,000, 325, 400,000. जो हमारे पास आ रही थी यहाँ पे taxable incomes. Taxable incomes भी नीचे वही आ रही, trade निकाला, income tax निकालाया in all these situations. अब गौर से देखें तो 480,000 क्या हुआ, 2013 में loss हुआ. उसपे interest rate क्या लग रहा है, tax rate क्या लग रहा है, 29,000. So that becomes your overall valuations. Taxable incomes हमने अलग कर ली. 480,000 हमारे पास क्या था, net थी, net loss था. तो हमने क्या किया, 480,000 को हमने over the years divide करना है. तो कैसे करेंगे, 2 years back लेके जाने, तो कौन सा year back है, देखिएगा 1 and 2, that is 1 and 2, दो आ रही. तो जो पिछले से पिछला साल है 1 में, पहले उससे एडजस्ट करेंगे, कितनी एडजस्ट हो सकती है, मैक्सिमम 325,000 से ऊपर ही एडजस्ट हो सकती है, और बाकी जो बच जाएगा वो किसमें एडजस्ट होगा, 4 लाख में. इट वुड बी लाइक दिस, तो जितना बच जाएगा वो आएगा. तो यहां पे देखें तो आपके पास ना इसकी टैक्स आ रही है ना इसका टैक्स आएगा, दैट मीन सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल इनकम कौन सी होगी आपकी, 2010, और उसमें हमने टैक्स लगाया तो हमारे पास 1,05,000 आ रहे हैं एंड बाकी में सेम रह रहे हैं, एंड देन इट बिकम्स रिफंड. रिफंड कितना होगा, दैट इज 97,500. क्यों 97,500 होगा, इफ यू सी इन द प्रीवियस स्लाइड, टैक्स पेड कितना आ रहा है सेकंड ईयर का, दैट इज ऑफ 2011, कितना आ रहा था, दैट इज 97,500, और यहां पे कितना आ रहा है, $46,500. ये दोनों को मिलाएंगे तो हम कहेंगे दैट इज ऑफ आर टैक्स रिफंड. क्या कहेंगे उसे हम, टैक्स रिफंड, बिकॉज जो पोर्शन 2012 में बच गया उसका टैक्स अलग हो जाएगा, 2011 का तो सारा लग जाएगा, तो जो पीछे बचेगा उसी के हिसाब से हम कहेंगे दैट इज आर ओवरऑल इनकम टैक्स या नेट ऑपरेटिंग लॉस से जो हमारे पास इनकम रिफंड हो रही है. जनरल एंट्री क्या होगी, इनकम रिफंड रिसीवेबल, इनकम रिफंड हो रही है एंड बेनिफिट ड्यू टू लॉस कैरी फॉरवर्ड, और बेनिफिट क्या हुआ, लॉस कैरी बैक से कितना हुआ है, दैट इज ऑफ 144,000. नाउ रॉडी इनकॉर्पोरेशन इनकर्ड अ नेट ऑपरेटिंग लॉस ऑफ $500,000, कितने का उसने लॉस क्रिएट किया है, 500 का, इन 2012 कंबाइंड इनकम 2010-2011 वॉज 350,000, यानी कंबाइंड इनकम दो सालों में कितनी थी, $350,000. द टैक्स रेट फॉर ऑल ईयर इज 40%. रोड इलेक्ट द कैरी बैक ऑप्शन, उसने क्या ऑप्शन पे किए, कैरी बैक ऑप्शन, प्रिपेयर जनरल एंट्रीज. फर्स्ट ऑफ ऑल 350,000 की थी हमारे पास, टैक्सेबल इनकम का लॉस कितना आया 2012 में, दैट इज 500,000, तो हमने दोनों में टैक्स निकाला, तो इनकम टैक्स कितना आ रहा है, 140,000. एंड जब नीचे आएंगे एनुअल शेड्यूल, टैक्सेबल इनकम 350 थी, यहां 500 का लॉस हो गया, तो 350 हमारा क्या होगा, कैरी बैक से एडजस्ट होगा. तो दैट मींस यू हैव अ कैरी बैक से हमने यहां पे लिया तो हमारे पास 150,000, तो हमारे पास स्टिल वी हैव अ लॉस ऑफ 60,000, यानी ये हमारे पास लॉस एग्जिस्ट करेगा 60,000 में, यानी हमने जो कैरी बैक पे ले गए, यानी मींस हमने कैरी बैक पे से ले गए हैं. Now general entry income tax receivable 140,000 and benefit due to loss of carry back that is of 140,000. जैसे हमने पिछले में देखा है
that is 140,000 in which income tax will be there. तो income tax refund receivable कितना है 1,40,000 and benefit due in carry back is 140,000. Deferred tax asset कितना है जी 60,000 and then benefit due for the carry forward is 60,000. जो 60,000 था वो as it is रखा गया कि इतना income tax जो है वो deferred tax asset में आएगा. क्यों आएगा deferred tax asset में? Because it is on the 2012 और यहाँ पे जो हमें खर्चा था वो हमने उसमें बकायदा adjust कर दिया. तो that is known as deferred tax asset. यानी 3.5 minus कर दिया जो पीछे बचा वो 1.5 लाख था. 1.5 लाख पे हमने tax लिया तो tax जो है ये हमारे पास benefit में आएगा because it's on the loss. Now carry back and carry forward with valuation allowance. Now what we are going to do? Carry back and carry forward with valuation allowance. Use the information in the road given in BE 19-13. Assume that it more likely than not that the entire net operating loss. I am repeating this slide again. Accounting for net operating losses, carry back and carry forward with the valuation allowance. Use the following. For the road incorporation, assume that it is more likely than not to not that the entire net operating loss carry forward will now be realized in future years. Prepare all entries necessary for the end of 2012. First one entry, income tax refundable receivable kitna hai 140,000. Benefit due to loss in carry back kitna hai, that is 140,000. Deferred tax asset kitna 60,000. Benefit due to loss in carry forward kitna hai, that is 60,000. And now in the next entry would be the benefit due to loss carry forward and allowance for deferred tax asset. वो हमने यहाँ पे क्या कर दिया? Reverse में entry कर दी. क्यों? वो क्या क्या रहा है? Assume that it is more likely than not the entire net operating loss carry forward will not be realized in future year. यानी जो भी entire net operating loss हुआ है, वो carry forward will not be realized in future year. यानी future years में हमें नहीं मिलेगा. Then we have the entry like this. यानी पहले deferred tax लगा बनाया and benefit due to loss carry forward that is this and allowance for deferred tax asset that is separate. Now there is a financial statement presentations over there कि balance sheet में हमने presentations कैसी करनी है and individual deferred tax liability or asset is classified as current and non-current basis based on classification of related asset or liability for financial reporting purpose. यानी they can be current, they can be non-current. Company should classify deferred tax asset on the balance sheet in two categories. यानी companies जो deferred tax account in two categories में रखते हैं net करंट अकाउंट एंड नेट नॉन करंट अकाउंट. जो लॉन्ग टर्म होगी उसे नॉन करंट में रखेंगे, जो शॉर्ट टर्म होगी उसे करंट में रखेंगे. इनकम स्टेटमेंट प्रेजेंटेशंस आ जाती हैं कि इनकम स्टेटमेंट को हमने कैसे प्रेजेंट करना है. कंपनी शुड एलोकेट इनकम टैक्स एक्सपेंस और बेनिफिट फॉर टू कंटिन्यूइंग ऑपरेशंस. यानी कि उसने इनकम टैक्स एक्सपेंस जो किसको एलोकेट करना है कंटिन्यूइंग ऑपरेशन में, डिसकंटिन्यूड ऑपरेशंस, एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम्स एंड प्रायर पीरियड एडजस्टमेंट. इन सारों पे उसने क्या करना है? इनकम टैक्स एक्सपेंस चार्ज करना है. कंपनी शुड डिस्क्लोज अ सिग्निफिकेंट कंपोनेंट्स ऑफ इनकम टैक्स. हर कंपोनेंट को वो सिग्निफिकेंटली ओपन करें. Attributable to a continuing operations के साथ भी उसे attribute करें. Current tax expenses and deferred tax expenses etc. These are the all examples of disclosures. Now review of asset liability method. Company apply the following basic principles. A current tax liability or asset is recognized for the estimated tax payable. यानी current tax liability जो है और asset है जो है वो recognized तब होना है जब estimated tax asset payable or refundable on the tax return. या तो payable हो या refundable हो on the current year. A deferred tax liability or asset is recognized for the estimated future tax. यानी deferred tax liability जो है और asset. यानी deferred tax liability or asset is recognized for the estimated future tax years. यानी कि वो एस्टिमेटेड फ्यूचर टैक्स है उसी पे रिकॉग्नाइज करना है. एट्रिब्यूटेबल टू अ टेंपरेरी डिफरेंस, यानी टेंपरेरी डिफरेंस में उसे हमने एट्रिब्यूट करना है. द मेजरमेंट ऑफ करंट एंड डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी एंड एसेट आर बेस्ड ऑन प्रोविजन इनएक्ट इन टैक्स लॉ. द इफेक्ट ऑफ फ्यूचर चेंजेस इन टैक्स लॉ और रेट आर नॉट एंटीसिपेटेड. जो भी चेंजेस आनी टैक्स लॉ में टैक्स रेट में वो एंटीसिपेट नहीं की जा सकती. द मेजरमेंट ऑफ डेफर्ड टैक्स एसेट इज रिड्यूस्ड इफ नेसेसरी बाय अमाउंट ऑफ एनी टैक्स बेनिफिट दैट बेस्ड ऑन अवेलेबल एविडेंस. यानी आप डेफर्ड टैक्स की अमाउंट को रिड्यूस कर सकते हैं एनी टाइम इफ समथिंग इज देयर अमाउंट ऑफ एनी टैक्स बेनिफिट बेस्ड ऑन अवेलेबल एविडेंस. यानी कहीं भी हमें टैक्स एसेट का बेनिफिट हो रहा है तो हम उससे इसे रिड्यूस कर देंगे एंड नॉट एक्सपेक्टेड टू बी रियलाइज्ड और से एक्सपेक्टेड टू रियलाइज नहीं करेंगे. दैट इज द होल रिव्यू. यू कैन सी दैट
First of all, identify the time or amount of temporary difference and carry forward major deferred tax asset or major deferred tax liability for taxable temporary difference and major the deferred tax asset for deductible temporary difference or loss carry forward uses enacted rate. Establish valuation allowance account if more likely than more than one portion of the deferred tax asset will not be realized. On balance sheet, classify it as a deferred tax asset or liability. On income statement, it is always be income tax expense. Now here are some relevant facts regarding these types of overall income taxes. The classification of deferred taxes under IFRS is always non-current. Yani wo kya karta hai, iska IFRS hamesha non-current rakhta hai. As indicated in the chapter, as we have I've already told you that relevant facts we are taking up from the KCO book of intermediate accounting 14th edition, because ye badi special cheez usme lagi thi ki relevant facts de ki kya kya changes aa rahi hai IFRS aur GAAP mein. तो इसीलिए मैं ये हमेशा रेलेवेंट फैक्ट आपकी उस बुक से पिक कर रहा हूँ और उसी बुक में से ये पिक होता है ताकि आप अगर आपने उससे फर्दर डिटेल पढ़नी तो यू कैन फॉलो दैट बुक दैट इज इजीली अवेलेबल इन द मार्केट. गैप क्लासिफाइज डेफर्ड टैक्स एसेट बेस्ड ऑन क्लासिफिकेशन ऑन एसेट और लाइबिलिटी वेन इट रिलेट्स, यानी कि वो सिर्फ और सिर्फ नॉन करंट ही रखता बल्कि वो कहता है जिससे रिलेट करते हैं उसमें पुट्टो. अंडर आई एफ आर एस अफर्मेटिव जजमेंट अप्रोच इज यूज बाय विच डेफर्ड टैक्स एसेट इज रिकग्नाइज अप टू द अमाउंट दैट इज प्रोबेबल टू बी रियलाइज, यानी कि इसमें जजमेंट यूज की जाती है कि कितनी अमाउंट जो है वो रियलाइज हो सकती है. गैस यूज इज इम्पेयरमेंट अप्रोच, इन दिस अप्रोच डेफर टैक्स एसेट इज रिकग्नाइज इन फुल इट इज देन रिड्यूस्ड बाय वैल्यूएशन अकाउंट, यानी पहले रिकग्नाइज फुल करेंगे देन रिड्यूस करेंगे बाय वैल्यूएशन अकाउंट इफ मोर लाइकली दैट नॉट ऑल द पोर्शन ऑफ डेफर टैक्स एसेट विल नॉट बी रियलाइज, कि जब आपको पता होगा सारा का सारा डेफर टैक्स एसेट रियलाइज नहीं होगा. IFRS uses the enact tax rate or substantially enacted tax rate. For GAAP, the enacted tax rate must be used. यानी कि वो कहता है या तो इसे substantially use कर लेगा या enacted tax rate या substantially enacted tax rate. Substantially means virtually certain. यानी कि substantially enacted means virtually it's certain. Then tax effect related to certain items are reported in equity under IFRS. यानी report की जाएंगे in equity under IFRS. There is not the case under GAAP which charges or credit the tax effect. यानी tax effect related to certain items are reported in equity. यानी under IFRS. वो कहाँ report होगा? Under equity. और जबकि GAAP में ऐसा कुछ नहीं होता. GAAP requires companies to assess the likelihood of uncertain tax position. यानी assess करे कि uncertain tax position कितनी हो सकती है. Being stable upon audit. यानी कहाँ हो? Stable हो upon audit. Potential liabilities must be accrued and disclosed. जितनी भी potential liabilities हैं, वो accrue या disclose होना जरूरी है. ठीक है? जितनी भी potential liabilities हैं. If the position is more likely than not to be disallowed, यानी कि more likely हो, यानी कि वो liabilities का होना जायज हो, यानी more likely हो than not, under IFRS all potential liability must be recognized. With respect to measurement, IFRS uses a expected value approach to measure the tax liability which differs from GAAP. यानी which differs from GAAP, वो सारी की सारी expected values लेगा. So that is the end of our today's lecture number 22. What we have studied is the tax liabilities, how the deferred tax liability is being handled, how the deferred tax will be handled. Dono cheezon ko humne study kiya, uski working dekhi ki is tarah ko humne kis tarah work karna hai, kaise working karni hai. Each working is being given, and so that's the end of the our today's lecture on the issues of accounting practices, and the today's topic is the accounting for income taxes. Allah Hafiz.